हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं चरणजीत। नेचुरोपैथी और स्वास्थ्य में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए शिवलिंगा मुद्रा लाई हूँ। जी हाँ, शिवलिंगा मुद्रा कैसे करते हैं पहले हम वो देख लें, फिर हम इसके फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। तो इसे जो लेफ़्ट हैंड है आपका, हथेली थोड़ी सी इस प्रकार रखिए, कटोरी जैसे हल्की सी, और उसके ऊपर एक ऐसे राइट हैंड से थमा दीजिए। तो ये आपकी मुद्रा बन गई है, शिवलिंगा मुद्रा। दोस्तों, ये शिवलिंगा मुद्रा जो हमारे शरीर में ना हीट जनरेट करती है, तो ज़्यादा करके इसे कोल्ड वेदर में करिए, ठंडे वेदर में। और एक बात और ध्यान दीजिए, करने से पहले आपको ज़रूर फ्रूट जूस या साधारण पानी भी पी सकते हो, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है, आपको पीना है। और जैसे कि मैंने बताया है कि आपके शरीर में हीट जनरेट करती है, तो जितने भी आपके सर्दी खांसी कफ के विकार हैं उन्हें दूर करती है, उन्हें पिघाल के बाहर लाती है। और कफ से जनरेट यानी कफ से उत्पन्न जितने भी प्रॉब्लम्स है, जैसे अस्थमा है, निमोनिया है और टीबी है, ब्रोंकाइल इन्फेक्शन है, उन्हें भी ये दूर करने में, ठीक करने में मदद करती है। जी हाँ दोस्तों, एक और बहुत बढ़िया इसका फ़ायदा है जो आप सुन के हैरान हो जाओगे कि ये मुद्रा हमारे जो शरीर में फालतू चर्बी है उसे निकाल के बाहर फेंकती है और हमें स्लिम एंड फिट बना देती है। इसका मतलब है ये हमारे वेट लॉस में भी मदद करती है। और जिन लेडीज़ों को मासिक धर्म में प्रॉब्लम है, जिसे जल्दी ख़त्म हो जाता है, तो उनके लिए भी ये बहुत फ़ायदे वाली है। इसे भी आप दिन में 5-5 मिनट कर सकते हो दोस्तों। लेकिन एक बात का ध्यान दीजिए कि जिनको एसिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है वो इस मुद्रा को अवॉइड करें, मतलब ना करें। तो दोस्तों, एक बार फिर हम देखेंगे शिवलिंगा मुद्रा कैसे करते हैं। तो इसमें लेफ़्ट हैंड को आपको ऐसे रखना है और राइट हैंड से आप उसके ऊपर ऐसे अंगूठा खड़ा करके रख देंगे, जैसे शिवलिंग होता है ना, बस ये वही पोस है। तो इसे ज़रूर अपनी ज़िंदगी में करिए, अपनाइए, और जितने भी कफ रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, अस्थमा है, ये सबसे डील करिए और खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलिएगा, और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।